दिल्ली रह के अगर आप यहाँ नहीं आए तो एक बार आपको यहाँ जरूर आना चाहिए। मैं बात कर रहा हूँ दिल्ली के हौस खास किले के बारे में, जो कि अपने फ्रेंड्स के साथ घूमने के लिए बहुत ही बढ़िया जगह है। और इस किले के सामने जो लेक का व्यू है ना, वो इसे एक बहुत ही बढ़िया फोटोजेनिक प्लेस बनाता है। हौस खास किले के अंदर जाने की पहले कोई भी टिकट नहीं लगती थी, लेकिन अब आपको अंदर जाने की 20 रुपए की टिकट लेनी पड़ेगी। बाकी यहाँ आने का नियरेस्ट मेट्रो स्टेशन भी हौस खास का ही होगा। और टाइमिंग होंगी यहाँ की सुबह 10:30 बजे से लेकर शाम 7 बजे तक। बाकी जानकारी आपको कैप्शन में मिल जाएगा। ऐसी और रील्स देखने के लिए इस पेज को फॉलो जरूर करो।